ये वन यह मोकलो यह कार बह वन चीज बस योर दह कड़न ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजी भी आ रही है, मुझे इसका कुछ फ्यूचर नहीं लग रहा है कि ये क्या सरवाइव करेगा। बहुत गोडनुक नफर सिटी अंदर ये श्रीनगर में हिंदी टाइप राइटिंग इंट्रोड्यूस को। हबा कदल जो शहर खास का एक मशहूर इलाका है, यहीं एक कोने से जहां नए दौर की तेज़ रफ्तारी को टाइपराइटर की धुन से मिलाने की कोशिश कर एक खूबसूरत सा नगमा तरतीब देने की जद्दोजहद में जारी है। ये वही धुन है जिसकी गूंज कभी दफ्तरों, अदालतों और ज़राए अबलाग के इदारों से सुनाई देती है। Your father was actually gunsmith, मगर मे मुतराइम मे वो टाइपराइटर यो शेयर सैनिस गरस अंदर अमुक एटमॉस्फेयर अंद पे। मार्शल टाइपराइटर कंपनी 1936 में श्रीनगर में उनके ख़ानदान ने कायम की थी। पार्टीशन से कब्ल ये टाइपराइटर की मरम्मत के लिए एक अहम जगह बन गई, जब स्पेयर पार्ट्स बहुत कम थे। आगे चलकर उनके बेटे गुलाम मोहम्मद और मोहम्मद यूसुफ भी उनके साथ कारोबार में शामिल हो गए। 1970 में कारोबार को बढ़ाने के इरादे से गुलाम मोहम्मद ने मॉडर्न एरा स्टेनोग्राफिक इंस्टीट्यूट की बुनियाद रखी। बड़ बरादरन कर यह स्टार्ट टाइपराइटर रिपेयरिंग। पत वोत दौरा तमिस आव आइडिया 1972 अंदर इंस्टीट्यूशन तरो एड। तम लाइफ टाइम मज पन लड़क तैयार कोर्मुत अमि काम खतर। तम कोर्मुत फुली कन्वर्सेंट रिपेयरिंग जॉबस अंदर। सह वनस चलावान सह रिपेयरिंग वनस यमन टाइपराइटरिंग हज रिपेयरिंग। टाइपराइटर की मरम्मत करने वाले चंद आखिरी माहिरीन में से उनका विरसा अभी भी शहर में मौजूद है। नस्लों से चलता आया ये विरसा जो कभी मोहम्मद अमीन आहंगर ने संभाला था, अब उनके पोते और उनके छोटे बेटे के हाथों में है। चचा अब भी पहली मंजिल पर स्टेनोग्राफी सिखाकर टाइपराइटर की कला को जिंदा रख रहे हैं, जबकि पोता श्रीनगर के हबा कदल में मौजूद आखिरी टाइपराइटर मरम्मत की दुकान चला रहा है, एक ऐसी सनत को जिंदा रखते हुए जो धीरे धीरे मिटती जा रही है। मेरा नाम शबीर अहमद अहंगर है। हमारा तो खानदानी काम है, ग्रैंडफादर स्टार्ट है। ग्रैंडफादर मोहम्मद अमीन अहंगर ये आखिरी रिपेयर शॉप है जे एंड के। अनंतनाग से आते हैं, पुलवामा से आते हैं, बडगाम से आते हैं, पूरे डिस्ट्रिक्ट से, बांडीपुर से आते हैं, इस्लामाबाद से आते हैं, कुपवारा से, हंदवारा से, सोपोर से। इनके पूरा रेप्यूटेड दुकान है। इसको 100 साल से हो गए ऊपर इस दुकान। ये लगता है रिबन इसमें, इसको 6 महीने कम से निकलते हैं रिबन को। ये लगा एक नया लगता है, ये इंक होती है इसमें लगी हुई। जहां आज भी कई लोग और बच्चे टाइपिंग सीखने आते हैं, वक्त के साथ साथ सीखने वालों की तादाद कम होती गई। बस स्टूडेंट्स गोडनैथी गाइड करान 9 फिंगर मैनिपुलेशन कर तथ मज गसन ये 4 ये गसन 5 उंगली यम अकी विज काम लाग। ये देखकर हमें हैरानी हुई कि जेन जी और जेन अल्फा के कुछ तालिब इल्म अब भी स्टेनोग्राफी सीखने के लिए यहाँ आ रहे हैं, एक ऐसी सलाहियत जो गुजरे वक्त के साथ कम होती जा रही थी। एडजॉइनिंग एरिया ज्यादा पंडित रोजान, पंडितन हंद रोल ये काफी आसान। बुझो 90% पंडित ये आसान। जहां एक तरफ टेक्नोलॉजी नए दौर का रुख इख्तियार कर चुकी है, वहां हबा कदल का ये कोना गुजरे हुए वक्त की एक जीती जागती मिसाल है। नीचे एक टाइपराइटर रिपेयर शॉप जो बस कुछ और साल जिंदा रह सकती है, और ऊपर एक स्टेनोग्राफी सेंटर जो किसी तरह नए दौर का हिस्सा बन गया है। ये कहानी सिर्फ एक दुकान की नहीं, एक खानदान की, एक शहर की और एक दौर की है।
जो धीरे धीरे यादों का हिस्सा बन रहा है।